असलम आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल रज़िया का किचन और आज मैं आ गई हूँ मंडी हल्दी ख़रीदने के लिए तो जी हाँ ये सिंहपुरा मंडी है और यहाँ पे ये देखिए जी ये भले बाबा जी हैं जिनसे मैं हल्दी ख़रीदती हूँ उसके अलावा सुहांजने की मूलियाँ सिंगाड़े शकरगंदी अचार का मुकम्मल सामान और कानजी वाली जो मूलियाँ हैं ये सारी की सारी इनके पास मिल जाती हैं ये देखिए जी सिंहपुरा मंडी में अपने एंडर होना है थोड़ा अंदर आके चौधरी वजीर ट्रेडर्स ये शॉप है और इसके साथ ये देखें जी ये वाली बाबा जी की शॉप है तो इनसे मैंने हल्दी ख़रीदी है जी डेढ़ सौ रुपये किलो के हिसाब से वैसे पूरी मंडी के अंदर ना ये दो सौ ढाई सौ रुपये किलो दे रहे थे लेकिन बाबा जी से जब मैंने बात की कि मैंने पाँच किलो हल्दी खरीदनी है और वैसे भी मैं इनसे पहले भी चीज़ें ख़रीदती रहती हूँ तो उन्होंने कहा कि मैं आपको डेढ़ सौ रुपये किलो दूँगा तो इनसे मैंने बात की कि मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स और मिलने जुलने वाले पूछते हैं जी हल्दी आपने कहाँ से ख़रीदी है तो मैं आपकी थोड़ी सी ये वीडियो साथ क्लिप ऐड कर दूँगी तो यहाँ पे मेरे बेटे ने थोड़ी सी वीडियो बना ली थी बाबा जी की दुकान की और उनकी और ये वाली पाँच किलो हल्दी है जो कि मैंने खरीदी है डेढ़ सौ किलो के हिसाब से और बाबा जी का कहना है जी ठीक है जो कस्टमर भी मेरे पास आएंगे और वो मुझे बताएँगे आपके हवाले से तो मैं उन्हें डेढ़ सौ किलो ही ये हल्दी दूंगा यहाँ पे आप देख सकते हैं इनकी हल्दी काफ़ी मोटी और जड़ों के बगैर वाली थी इसका कलर बड़ा अच्छा था अच्छा आपने जब भी हल्दी खरीदनी है तो इस तरह से चेक करके खरीदनी है यहाँ पे मैं आपको दुकान का ही क्लिप दिखा रही हूँ कि देखिए मैंने यहाँ पे ऐसे चेक की थी इस तरह से आपने तोड़ना है और देखिए तक करके टूटने की आवाज़ आनी चाहिए और हल्दी का कलर देखिए कितना खूबसूरत है अंदर से ऐसा ही पीला सा जो फॉरन सा कलर है ना ये होना चाहिए हल्दी का ये हल्दी बनने के बाद भी बहुत प्यारा कलर छोड़ेगी और जो पहले ही फीकी सी हो ना और नरम सी हो उसकी आवाज़ ना एक टक करके टूटने की तो उस हल्दी का कलर बाद में भी अच्छा नहीं आता बनने के बाद भी उसका टेस्ट और जो कलर है ना वो अच्छा नहीं आता वो कच्ची कच्ची सी ही लगती है दिखने में तो ये देखिए आपने इस तरह से तोड़ के इसे चेक कर लेना है कलर को भी और हल्दी भी इस तरह से सख्त सी होनी चाहिए इसके ऊपर जड़ें वगैरह जो बड़ी बड़ी सी होती है ना वो बिल्कुल नहीं होनी चाहिए एक जड़ों वाली हल्दी होती है उसे सफाई करनी उसकी बड़ी मुश्किल होती है और वो अंदर से भी बड़ी सख्त सी निकलती है तो लिहाजा आपने इस तरह की हल्दी खरीदनी है चलिए जी अब मैं आपको बता दूं कि आपने हल्दी की सफ़ाई किस तरह से करनी है तो यहाँ पे देखिए हल्दी को मैंने एक खुले टब के अंदर पानी में डिप कर दिया था पाँच मिनट के बाद मैंने ये सारा पानी इसका नतार के इस तरह से निकाल दिया था तो देखिए कितनी ज़्यादा मिट्टी वगैरह थी जो कि हल्दी के साथ जुड़ी हुई थी वो सारी निकल जाएगी इस तरह से ना दो से तीन पानी पहले आपने इसे वॉश कर लेना है तो देखिए यहाँ पर मशाला से ये काफ़ी हद तक साफ़ हो गई है अब आपने इसके अंदर थोड़ा पानी डाल के ना इसे एक से दो घंटे के लिए इसी तरह डिप करके रख देना है ताकि इसके ऊपर जो मिट्टी वगैरह लगी है ना वो नरम हो जाए और एक से दो घंटे के बाद मिट्टी नरम हो जाएगी फिर आपने क्या करना है हर एक एक पीस को इस तरह से हाथ में पकड़ना है अच्छी तरह से आपने मल के इसको अच्छी तरह एक एक पीस को अपने हाथ में मल मल के खुले पानी के नीचे धोते हुए साफ़ करते जाना है और इसे एक टोकरी में डालते जाना है तो जो आम नॉर्मल पीस हैं सीधे सीधे से वो तो आसानी से साफ हो जाते हैं मसला आता है इस तरह के पीसीस को साफ़ करने का तो इनको आपने इस तरह से तोड़ देना है और अलग अलग कर देना है क्योंकि इनके दरमियान में जो जगह है ना यहाँ पे जो मट्टी फंसी होती है वो तब तक नहीं निकलेगी जब तक आप इस तरह से तोड़ के खुले पानी के नीचे मल के इसे अच्छी तरह से साफ़ नहीं करेंगे तो यहाँ पर देखिए जी इस तरह से आपने इन तमाम पीसिस को जो जुड़े हुए हैं ना इस तरह से दो दो तीन तीन इनको अलग अलग करके अच्छे तरीके से मल के वॉश करके तो टोकरी में डालते जाना है तो और ये काम ना आपने किचन के सिंक वगैरह में नहीं करना क्योंकि जितनी इसमें से मिट्टी निकलती है ना तो आपका सिंक बंद हो जाएगा आपने किसी खुले जगह पे सहन वगैरह में या फिर किसी ऐसी जगह पे जहाँ पे आपकी नाली वगैरह बंद होने का डर ना हो वहाँ पे ये काम करना है आपने हल्दी के एक एक पीस को अच्छे तरीके से हाथ में पकड़ के वॉश करना है खुले पानी के नीचे और यहाँ पे देखिए सारी हल्दी मैंने वॉश कर ली थी और बिल्कुल साफ़ शफाफ हो गई है हल्दी अब हमारी तो चलिए जी अब इसकी तैयारी का प्रोसेस जो है वो शुरू करते हैं तो यहाँ पे मैंने टोटल पाँच किलो हल्दी खरीदी थी जो कि मैंने आपको दिखाई है सफ़ाई करके लेकिन मैं इसमें से सिर्फ दो किलो हल्दी जो है उसका तरीका आपके साथ शेयर करूँगी कि मैं कैसे दो किलो हल्दी का पाउडर तैयार करने के लिए इसे रेडी करूँगी बाकी की जो हल्दी है वो मैं बाद में रेडी करूँगी क्योंकि इसमें से कुछ हल्दी का मैंने हलवा तैयार करना है हल्दी का हलवा भी बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त बनता है और जोड़ों के दर्द के लिए बहुत सी बीमारियों के लिए इंतहाई शफ़ा याब हलवा है तो यहाँ पे देखिए जी जो हल्दी थी ना दो किलो इसे मैंने वॉश करके एक स्टेनर में डाल के रख लिया था अब साथ ही मैंने दूसरी तरफ देखती के अंदर पानी रख दिया था बॉयल होने के लिए पानी में जब तेज़ उबाल आना स्टार्ट हो जाएगा तो आपने क्या करना है ये दो किलो हल्दी जो है इस पानी में ऐड कर देनी है तेज़ उबलते हुए पानी में ही आपने हल्दी को ऐड करना है और उसके बाद जैसे ही आप हल्दी ऐड करेंगे ना तो पानी का टेम्परेचर थोड़ा डाउन हो जाएगा यानी इसमें उबाल आना बंद हो जाएगा अब आपने फिर से वेट करना है कि इसमें उबाल आना शुरू हो जाए अब जब हल्दी में उबाल आ जाएगा तेज़ उबाल जब आ जाएगा तो आपने घड़ी से टाइम नोट कर लेना है दो मिनट सिर्फ दो मिनट आपने इस तेज़ उबलते पानी के अंदर हल्दी को उबलने देना है तो इससे पहले मैंने आपको हल्दी बनाने की जो वीडियो शेयर की थी ना तो उसमें मेरे से कमेंट सेक्शन के अंदर बहुत ज़्यादा ये सवाल किया गया था कि इसको बॉयल क्यों किया जा रहा है बॉयल करने से इसके सारे असरा ख़त्म हो जाएंगे ये सारी ख़राब हो जाएगी तो इस तरह के बहुत सारे कमेंट्स हैं वो किए है, आप लोगों ने तो फिर वैसे मैंने आपको बता दूं कि ये जो रेसिपी थी ये मेरी मदर इन लॉ की रेसिपी थी मैं उनके तरीके से ही तैयार करती आ रही हूँ 18 साल से क्योंकि वो मुझे ऐसे ही तैयार करना उन्होंने सिखाया था लेकिन जब आप लोगों ने ये क्वेश्चन किए तो फिर मैंने इस पर रिसर्च की तो जो रिसर्च के मुताबिक बात सामने आई कि इसे बॉयल इसलिए किया जाता है इसके अंदर कुछ फ़ासद मादे होते हैं जो कि इसको दो मिनट जब हम बॉयल करते हैं ना तेज़ उबलते पानी के अंदर वो जाया हो जाते हैं अगर इसको बॉयल ना किया जाए तो वो फासद मादे भी इसके साथ ही रहते हैं जो कि सेहत के लिए नुकसानदेह होते हैं ये मैंने उर्दू पॉइंट पे एक वीडियो थी जो कि हल्दी जहाँ पे काश्त की जाती है ना वो काश्त करने के बाद इसको बनाने का तरीका बता रहे थे तो उन्होंने भी सेम मेरे वाली ही यही मैथड इस्तेमाल किया और साथ उन्होंने ये वाली रीज़न बताई तो मैं आपको भी यही बता रही हूँ रीज़न के फिर इसका मतलब है कि इसके अंदर कुछ फासद मादे होते हैं तो उनको ख़त्म करने के लिए इसे बॉयल करना लाजमी है तो यहाँ पर दो मिनट उबलते पानी में उबालने के बाद हल्दी को मैंने निकाल के ठंडा कर लिया था अब इसको खुशक करने के तीन तरीके हैं यानी तीन तरीक़ों से आप इसे खुशक कर सकते हैं पहला तरीका यह है कि आप इसे किसी हवन दस्ते में इस तरह से कोट लीजिए यह काफ़ी सॉफ्ट हो जाती है और बड़ी आसानी के साथ इस तरह से कूटी जाती है यानी मसली जाती है तो यहाँ पे देखिए जी मैंने हवन दस्ते में इसे मसल लिया है अब आप इसे धूप में डाल दें और खुशक कर लें दूसरा तरीका ये है कि आप इसे छुरी के साथ छोटे छोटे बारीक बारीक स्लाइस काट लें तो ये देखिए इस तरह से जब आप स्लाइस काटेंगे इसे थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगेगा क्योंकि थोड़ा सा स्लाइस मोटा जितना आप रखेंगे उतना टाइम ज़्यादा और जितना आप बारीक स्लाइस काटेंगे उतना कम टाइम लगेगा तो इस तरह से छुरी से आप इसे रफली चॉप करके भी खुशक कर सकते हैं धूप में और हल्दी का हर काफ़ी ज़्यादा रंग हाथों को लग जाता है तो आप चाहें तो ग्लव्स यूज़ कर लें या फिर दो से तीन बार आप बर्तन वॉश करेंगे तो इसका कलर जो है हाथों से उतर जाएगा यहाँ पे देखिए जी तीसरा तरीका ये है कि आप एक चॉपर लें उसके अंदर हल्दी को छोटे छोटे टुकड़ों में डाल दें उसके बाद आप इसे चॉप कर लें दर्रा सा बहुत ज़्यादा आपने पेस्ट नहीं बनाना बस दर्रा सा इसे एक से दो झटके लगाएं और चॉप कर लें और इस तरह से अच्छा ये वाली हल्दी सबसे जल्दी खुश्क होती है जो चॉपर में चॉप की जाती है ना ये बहुत जल्दी खुश्क जाती है क्योंकि बिल्कुल छोटे छोटे से पीसीज हो जाते हैं इसके तो बस दो से तीन दिन धूप लगवाएँ तो ये ड्राई हो जाती है तो यहाँ पे देखिए तीनों तरीके मैंने आपके साथ शेयर कर दिए हैं लेकिन इसमें नुकसान ये है कि चॉपर के अंदर ना कलर आ जाता है हल्दी का अच्छा खासा जो कि काफ़ी अरसे के बाद जाएगा धोने से जल्दी नहीं उतरेगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बस उसके अलावा कोई नुकसान नहीं है तो ये देखिए अब आपके साथ तीनों तरीके मैंने शेयर कर दिए हैं एक है ये हवन दस्ते में कूटने वाला दूसरा स्लाइसिस को काटने वाला और तीसरा चॉपर में चॉप करने वाला आपको जौन सा तरीका ज़्यादा मुनासिब लगे या आसान लगे वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं वैसे मुझे ज़्यादा यहाँ पे चॉपर वाला तरीका जो है बहुत आसान लगता है सिर्फ दस मिनट लगते हैं सारी हल्दी जोन है उसे चॉप करें और खुशक कर लें धूप में अब यहाँ पे कुछ हल्दी मैंने चॉप कर ली थी कुछ को मैंने हाथ से इस तरह से चॉप कर लिया था यानी कटिंग बोर्ड पे उल्टा सीधा आप काट लें जैसा भी बरीक बरीक पीसीस की शक्ल में तो फिर बस यहाँ पर कुछ एहतियातें हैं इसको खुशक करने के लिए सबसे बड़ी एहतियात ये है कि कोशिश करें आप इसे धूप वाले सीज़न में यानी आजकल का जो मौसम है जिसमें तेज़ धूप लग रही है आप इसे धूप में खुशक करें चार से पाँच दिन लगेंगे जो बिल्कुल ड्राई हो जाएगी क्योंकि जब धुंध वगैरह पड़ना स्टार्ट हो जाए धूप नहीं लगेगी तो फिर इस हल्दी को आपको पंखे के नीचे खुशक करना पड़ेगा या फिर हीटर के आगे आपको खुशक करना पड़ेगा क्योंकि अगर आप इसे खुशक नहीं ना करेंगे तो फिर इसके अंदर नमी होती है क्योंकि तो इसे दो से तीन दिन के बाद ना वाइट वाइट कलर की फंगस लगना स्टार्ट हो जाती है और इसमें से स्मेल आने लगती है तो यहाँ पे देखिए जी कुछ हल्दी जो है उसे मैंने चॉपर में चॉप कर लिया था और कुछ को मैंने हाथ के साथ चॉप कर लिया था यानी बरीक बरीक स्लाइस काट लिए थे और तेज़ धूप में मैंने इसे चार से पाँच दिन इस तरह से बखेरा था तो माशाल्लाह से ये बड़ी ज़बरदस्त किस्म की ड्राई हो जाती है और ड्राई होने के बाद ये बिल्कुल थोड़ी सी हो जाती है यानी श्रिंक हो जाती है तो बस आपने इसे तेज़ धूप में बखेर देना है और जैसे ही असर के बाद यानी साया थोड़ा ढलना स्टार्ट हो तो आपने क्या करना है इसे इकट्ठा कर देना है और इसके ऊपर कोई प्लास्टिक वगैरह डाल दें और नेक्स्ट डे फिर से आप इसे इसी तरह धूप में बखेर दें तो चार से पाँच दिन लगे हैं डेली जैसे मैं धूप में इस तरह बखेर दे देती थी और देखें ये खुश्क हो चुकी है निशानी ये कि देखें मैंने तोड़ी है थी तो बहुत ही क्रंची सी हो गई है यानी टूट गई है मुड़ी नहीं है अब मैं आपको उसका वज़न करके दिखाती हूँ दो किलो हल्दी थी जो मैंने उबाली थी तो चार ग्राम इसका वज़न है खुश्क होने के बाद अब मैंने इसे मशीन पर भिजवा दिया था और वहाँ से मैंने इसका पाउडर तैयार करवाया है तो दो किलो हल्दी से मेरा चार ग्राम पाउडर तैयार हुआ है वैसे मैं हर सीज़न में पाँच किलो हल्दी लेती हूँ और उसमें से एक किलो हल्दी जो है उसका पाउडर तैयार होता है तो यहाँ पे देखिए कितना खुशबूदार सा कितने खूबसूरत कलर का हमारा हल्दी पाउडर जो है बन के तैयार हो चुका है तो फिर आजकल क्योंकि अभी धुंध वगैरह नहीं पड़ रही इसे आपने धूप में खुशक करना है साए में खुशक नहीं करना क्योंकि साए में खुशक करने से ये काली पड़ जाती है और साए में खुशक करने से ना हल्दी जो है खुशक नहीं होती तो दो से तीन दिन के बाद उस पर फंगस लगना स्टार्ट हो जाती है वाइट वाइट से कलर की जिसमें से स्मेल आना स्टार्ट हो जाती है तो इसलिए आपने जब भी हल्दी लेनी है इसे धूप में तेज़ धूप में खुशक करना है लेकिन धूप लगवाते रहना है और अगर धूप वगैरह सही तरह से ना लग रही हो तो फिर आप इसे पंखे के नीचे रख के ज़रा हवा अच्छे से लगवाइएगा ताकि ये खुश्क हो जाए इसके अंदर नमी ना हो बिल्कुल भी फिर किसी हीटर वाले गर्म कमरे में भी आप हीटर के आगे भी खुशक कर सकते हैं मुझे चार से पाँच दिन लगे हैं मैंने अभी इसी सीज़न में ही ख़रीदी है तो चार से पाँच दिन में बड़ी अच्छे से खुश्क हो गई है बस कटिंग इसकी बहुत बारीक कर लीजिएगा तो फिर जल्दी खुश्क हो जाएगी और जब मशीन से पिसवाएँ तो मशीन वाले से कहिएगा मशीन अच्छी तरह से साफ़ करे कि इसके अंदर मिर्चें वगैरह जुमसी हैं या कोई और मसाला शामिल ना हो ताकि हमारी हल्दी जो है पूरा साल सेव रह सके तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक कर दीजिएगा चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा ताकि आपको मेरी नई आने वाली तमाम वीडियोज़ इसी तरह देखने को मिलती रहें तो इन शाला तला मैं आपको हल्दी और दूध बनाने का तरीका भी बताऊँगी नेक्स्ट किसी वीडियो में सर्दियों में बहुत ही फायदेमंद होता है बच्चों के लिए बड़ों के लिए बुजुर्गों के लिए तमाम दर्दों से निजात दिलाता है तो इसके अलावा विबर्स आपने मेरी अल्छे की पिन्नी वाली रेसिपी भी जरूर ट्राई करनी है इस सीज़न में बेहद फ़ायदेमंद होती है बालों के लिए झेल के लिए पढ़ने वाले बच्चों के लिए जिन्हें हाफजे की कमज़ोरी है और उसके साथ साथ मैंने अलसी की पंजीरी भी बनाना सिखाई है जिसे शुगर और ब्लड प्रेशर वाले भी इस्तेमाल कर सकते हैं बेफ़िक्र होकर तो इन दोनों रेसिपीज़ को भी आपने ज़रूर ट्राई करना है लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी तो हल्दी के साथ साथ आप इसको भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा उसके अलावा हल्दी का एक हलवा बनता है तो इन श्ल्ला मैं आपके साथ उसकी भी रेसिपी नेक्स्ट डेज़ में शेयर करूँगी आई होप कि आपको मेरी हल्दी बनाने की रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी आप इसके फ़वाद से ज़रूर लुत्फानदोज़ होंगे तो मुलाकात होगी आपके साथ एक अच्छी और नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त अल्लाह